हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को जरूर कर लें ताकि आने वाले वीडियो अपडेट जो आपको मिलते रहे। दोस्तों, आज हम पंखे की एक प्रॉब्लम को दूर करेंगे। ये जो पंखा है टू ब्लेड का, ये बहुत तेज़ी से आवाज़ कर रहा है और हम इसकी जो है प्रॉब्लम के बारे में आपको बताएंगे और इसकी आवाज़ ठीक करके दिखाएंगे। चलिए दोस्तों, पहले इसको हम चला के दिखा देते हैं। तो आपने इसकी आवाज़ सुनी, इसमें काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही है। तो ज़्यादातर भाई क्या करते हैं दोस्तों कि इस आवाज़, जब भी कोई कस्टमर इसको लेके आता है तो जो है वो बोलता है कि इसकी बेरिंग चेंज होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। हर आवाज़ बेरिंग की आवाज़ नहीं होती है। तो हमने इसके पीछे को डब्बो खोल रखा है हमने इसको खोल रखा है। तो इसकी कमी को हम आपको बताते हैं, इसकी कमी क्या है और इसको कैसे हम रिपेयर करते हैं। ठीक है, इसमें कोई ज़रूरत नहीं है बेरिंग बदलने की इस पंखे के अंदर। तो मैं आपको दिखाता हूँ, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से फोकस करें। ठीक है, तो मैं इसको थोड़ा साफ़ कर लेता हूँ। तो मैं इसको पकड़ के इसको दिखा रहा हूँ आपको। तो इसका जो बेरिंग है वो देखिए, ये आपको थोड़ा देखने में दिक्कत हो रही होगी। इसके अंदर से देखिए, बेरिंग के अंदर से शाफ्ट देखिए कितनी लूज़ है। ओके, आप देख सकते हैं कि शाफ्ट जो है कितनी ज़्यादा लूज़ है, यहाँ से देख सकते हैं। तो ये बेरिंग के अंदर से लूज़ है, बेरिंग ख़राब नहीं है, इसका शाफ्ट लूज़ है। तो ये शाफ्ट लूज़ होगी तो क्या होगी, ये खड़खड़ खड़खड़ करके ऐसी आवाज़ करके ये चलेगा। अब इसको कैसे रिपेयर करते हैं वो भी हम जान लेते हैं। तो ज़्यादातर भाई क्या होते हैं कि वो सोचते हैं कि बेरिंग ख़राब हो, बेरिंग को चेंज कर देते हैं, लेकिन इस सब कई बार सीट भी लूज़ होती है ऐसे बेरिंग से, तो बेरिंग फ्री घूमता है। ठीक है, सीट के अंदर तो सीट लूज़ होती है तो भी प्रॉब्लम होती है, और यहाँ पे अंदर से लूज़ होती है, शाफ्ट कटी होती है या लूज़ होती है तो भी ये प्रॉब्लम होती है। तो अब इसको खोल लेते हैं, इसको रिपेयर करना आपको बताते हैं। दोस्तों, हमने इसको ओपन कर लिया है। तो आप देख सकते हैं इसका पिछला जो हिस्सा है यहाँ पे, ये देखिए कितना ज़्यादा घिस चुका है। हम बेरिंग के अंदर इसको डाल रहे, देखिए वैसे ही डल रहा है, और डलने के बाद देखिए कितना ज़्यादा लूज़ है। ठीक है, तो यहाँ पे बेरिंग की बात करें तो बेरिंग तो ठीक ठाक है इसका। ठीक है, सामने का बेरिंग भी ठीक है और ये भी ठीक है, लेकिन ये शाफ्ट जो है ये कट चुकी है। ठीक है, तो हम बेरिंग को ना बदल कर शाफ्ट को ही रिपेयर करेंगे। ओके, तो इस शाफ्ट इसको रिपेयर करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों, इसको रिपेयर करने का सबसे अच्छा तरीका ये है, आप अपना जो है रेती उठाइए और ये जो हिस्सा दिख रहा है जहाँ पे घिसा हुआ है, जो कटा हुआ है, इस पर हल्की हल्की ऐसे चोट मारनी है। ठीक है, इस चोट को, इसको पंचिंग बोलते हैं, इसको पंच करना है। ठीक है, ऐसे करके। तो ये काम जो है इसको पूरे पे कर लीजिए आप, इसको कंप्लीटली। ठीक है, तो इस पर कम्प्लीटली ऐसे चोट मार के ये ऊपर की, ये जो हिस्सा है ऊपर की तरफ उभर जाएगा थोड़ा थोड़ा करके। ठीक है, और आपको एक ध्यान रखना है कि जो वाइंडिंग है इसमें टच ना होना देना है ये रेती, नहीं तो तार कट जाएगा और वाइंडिंग पूरी ख़राब हो जाएगी। तो देखिए, हमने इस पर मार लिया है। अब एक साथ ज़्यादा भी चोट इस पर ना मारें, पहले इसको बिठा के देखें, फिर लूज रहे तो थोड़ा और ज़्यादा मार सकते हैं। तो हम इसको जो है बिठा के देख सकते हैं इस बेरिंग को पहले। तो अब ये काफ़ी टाइट आ रहा है। ठीक है, तो पहले से काफ़ी टाइट आ रहा है। पहले बेरिंग भी नहीं घूम रहा था, ये बीच बीच से घूम रहा था। ठीक है, लेकिन अब देख सकते हैं अब बेरिंग भी यहाँ पे घूम रहा है दोस्तों। ठीक है, देख सकते हैं। तो थोड़ा सा अब भी ये लूज़ है, तो मैं इसको और ज़्यादा थोड़ा सा पंचिंग करूँगा। ठीक है,
थोड़ा और ज़्यादा पंचिंग में इसको करूँगा दोस्तों। तो मैं इसको कर लेता हूँ थोड़ा सा। तो दोस्तों मैंने इस पर काफ़ी ज़्यादा चोट मार के इसको पंच कर लिया है। और एक तरीका मैं आपको और बता देता हूँ, अगर ये पंचिंग करने के बाद भी लूज रहे तो इस पर क्या कर सकते हैं, कॉटन टेप होता है ना हमारा, ये कॉटन टेप, इसको थोड़ा सा लपेट के आप ठोक सकते हैं, या इसको बिठा करके बाद में इसमें क्या कर सकते हैं, इसमें थोड़ा सा फेविक्विक डाल करके इधर इसके ऊपर इसको चिपका सकते हैं, बैठा सकते हैं, तो उससे भी काम बन जाता है। लेकिन हमने काफ़ी ज़्यादा इसको ठोक लिया है, अब हम इसको फिट कर लेते हैं। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा हमने इस पर पंचिंग कर लिया है। तो अब देखिए ये आराम से नहीं आएगा, तो देख सकते हैं ये ठोकने पे जो है आ जाता है। ओके, तो हम इसको फिट करके आपको अब चला के इसको दिखाते हैं। दोस्तों हम इसमें वोल्टेज देते हैं, इसको पावर को ऑन करते हैं। अब इसकी आवाज़ देखना पहले से। दोस्तों अब आपको सिर्फ इसमें एयर की आवाज़ दिखाई दे रही होगी, सुनाई दे रही होगी, सॉरी। ठीक है, तो पहले इसमें बाकी जो आवाज़ थी वो सीट की वजह से आ रही थी, तो सीट लूज हो जाती है, सापट कट जाती है, तो ही ये प्रॉब्लम होती है। ज़्यादातर भाई जो मिस्त्री होते हैं वो इस तरह की आवाज़ सुन के कहते हैं कि बैरिंग बदलने हैं। ठीक है, तो हमेशा बैरिंग ना बदलो, ये चीज़ इस तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आज का वीडियो बस इसी टॉपिक पे था कि बिना बैरिंग बदले पंखे की आवाज़ को हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपको आवाज़ बैरिंग की वजह से आ रही है तो बैरिंग ही बदलना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे सीट की वजह से थी, तो हमने सीट को रिपेयर कर दिया, तो यहाँ से या सापट को हमें पंचिंग करके काम चला दिया, तो वहाँ से इसकी आवाज़ जो है ठीक हो गई है। तो इस तरह से आप किसी भी पंखे को रिपेयर कर सकते हैं, किसी भी मोटर को ये इस तरह की प्रॉब्लम दिखे तो। और ये वीडियो आपके लिए काम की हो सकती है। और ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें दोस्तों में, और सोशल नेटवर्क पे व्हाट्सअप फेसबुक पे इसको शेयर करें, ठीक है, दोस्तों के पास। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आप नए हैं तो। एंड जो पुराने भाई हैं उन भाइयों ने भी चैनल को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रखा है और नोटिफिकेशन को ऑन नहीं किया है, तो वो भी नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर करें। हम आपके लिए आगे ऐसे वीडियो लाते रहेंगे। तो दोस्तों फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।